come up with a solution which is without busy waiting solution, wherein you can take a real life example. कि अगर आपको लगता है कि जो ड्रेसिंग रूम है वो अभी बिजी है, तो व्हाट यू कैन डू दैट यू कैन गो एंड वेट एट सम प्लेस, स्टार्ट प्लेइंग गेम ऑन योर मोबाइल, एंड व्हेन द ड्रेसिंग रूम विल बी फ्रीड बाय अ पर्सन, ही विल कम एंड इन्फॉर्म यू दैट द ड्रेसिंग रूम इज ओके. दिस कैन बी डन लाइक दिस ऑल्सो. लेट्स से देर आर द चेयर्स जस्ट इन फ्रंट ऑफ द ड्रेसिंग रूम. ओके, लेट्स से देर आर द चेयर्स just in front of the dressing room. Let's say this is the dressing room, and there are many aspirants who are actually waiting for the access to the dressing room. So all those persons go to the dressing room and see if that dressing room is empty or not. In case that is busy, they wait in a queue. Okay, they wait in the queue. This is the first person who has come. This is the second. This is the third. This is the fourth. This is the fifth. So these are the chairs on which they are sitting in some order. When the dressing room gets free, the person inside the dressing room goes to the queue and informs to the person number one that the dressing room is free and you can get in. Okay. Now, when one goes inside the dressing room becomes busy, and once the person number one frees the dressing room, he goes to the queue again and informs the person number two that the dressing room has got free. You can now enter. Okay. So these people are waiting. These people are waiting, but they are not in the busy way. Okay, they are doing something else. So an order is maintained here, by which the solution is sleep and awake solution, or you can say that this is without busy waiting solution. A person who is not getting the critical section, or a process who is not getting the access to the critical section, goes and sleeps. And the one who is accessing the critical section, once that frees the critical section, will awake the sleeping process. Will awake the sleeping process, and the sleeping process may then enter the critical section. So this is a very simple example of the without busy waiting solution, wherein agar aap enter nahi kar sakte, to sleep kijiye, theek hai. Aur agar critical section free hoga, to aapko jagah diya jayega. स्लीप एंड वेकअप सोल्यूशन भी हम इसको कहते हैं. फाइन. सो वी आर टेकिंग दिस विद द हेल्प ऑफ द बाउंडेड बफर प्रॉब्लम. बाउंडेड बफर प्रॉब्लम बहुत कायदे से हम लोगों ने एक्सप्लेन किया है. सो लेट्स से देयर आर एन स्लॉट्स, मीन 100 स्लॉट्स. लेट्स से देयर आर 100 स्लॉट्स इन द बफर. देयर इज अ प्रोड्यूसर प्रॉब्लम व्हिच प्रोड्यूसेस एन आइटम एंड पुट्स इट ऑन द बफर. देयर इज अ प्रोड्यूसर प्रोसेस that produces an item and puts it on the buffer. Okay, so if I say that the buffer has been numbered, or the buffer slots have been numbered like this, 1 2 3 4 5 6 and so on and so forth up to 100. In case there are n slots, we can say that the last slot is n. So the producer problem is continuously producing an item. It is producing an item and putting on the buffer, producing an item and putting on the buffer, produce kar raha item aur buffer mein rakh de raha hai. तो जरा हम प्रोड्यूसर प्रॉब्लम की तरफ जाते हैं. एंड हियर इट इज सेड दैट एन आइटम इज प्रोड्यूस्ड. लेट्स से दिस इज लाइन नंबर 1, लाइन नंबर 2, लाइन नंबर 3, लाइन नंबर 4, लाइन नंबर 5 एंड लाइन नंबर 6. आई होप दिस लाइंस विल बी विजिबल टू यू. आई एम गोइंग टू द लाइन नंबर 1. द लाइन नंबर 1 इज प्रोड्यूस एन आइटम. देन आफ्टर प्रोड्यूसिंग एन आइटम, द प्रोड्यूसर प्रॉब्लम विल सी द स्टेटस ऑफ द बफर. अगर बफर में सफिशियंट स्लॉट्स हैं, अब तो ये बफर में आइटम डाल देगा. लेकिन अगर बफर में जो स्लॉट्स हैं वो सारे के सारे बिजी हैं, इसका मतलब कि देयर इज अ काउंट. द काउंट इज टेलिंग यू दैट हाउ मेनी बफर स्लॉट्स आर बिजी एज ऑफ नाउ. ओके, काउंट इज टेलिंग यू दैट हाउ मेनी बफर स्लॉट्स आर बिजी एज ऑफ नाउ. तो इनिशियली द काउंट इज 0. एवरी टाइम एन आइटम इज प्रोड्यूस्ड, दिस काउंटर इज इंक्रीमेंटेड बाय 1. ओके, सो एन आइटम इज प्रोड्यूस्ड. After this, if you see that the count is n, it means all the slots are busy. Okay, all the buffer slots are busy. In that case, the producer problem will sleep. Just see the line number 2. What is there in the line number 2? If the count is n, it means all the buffer slots are busy. The producer problem will sleep. There is nothing to do for the producer now. It will sleep. Okay. Now, in case the condition number 2 is not true, it will skip the sleep
and insert the produced item on the buffer. So what is this statement number three? Statement number three is telling you insert item in the buffer. So whatever item you have produced, you put it on the buffer, and obviously you will increment the count. कि आपने एक आइटम रख दिया बफर में, तो आपको काउंट को इंक्रीमेंट करना पड़ेगा. इन केस द काउंट वाज अर्लियर 10, आफ्टर पुटिंग एन आइटम ऑन द बफर द काउंट विल बिकम 11. सो बट द काउंटिंग और पुटिंग एन आइटम ऑन द बफर इज डन ओनली इफ काउंट इज नॉट इक्वल टू n, ओके, और काउंट इज लेस देन n. अगर काउंट इक्वल्स टू बी एन, इसका मतलब क्या है कि एन के एन स्लॉट्स बिजी हैं, प्रोड्यूस्ड आइटम बफर में नहीं रखा जा सकता. फाइन, नाउ लेट्स से द काउंट इज जीरो. लेट्स से द काउंट इज जीरो. काउंट इज जीरो मींस देयर इज नो आइटम इन द बफर. अगर आइटम कोई भी बफर में नहीं है तो कंज्यूमर का कोई काम नहीं है, कंज्यूमर आइटम को कंज्यूम नहीं कर सकता. प्लीज ट्राई टू अंडरस्टैंड वंस अगेन, इफ देयर इज नो आइटम इन द बफर, देयर इज नो नीड ऑफ द कंज्यूमर और देर इज नो रिक्वायरमेंट ऑफ द कंज्यूमर एज ऑफ नाउ. तो अगर कंज्यूमर स्टेटस चेक करेगा हमारे बफर का, तो उसको पता चलेगा कि बफर में जीरो आइटम है, इसलिए कंज्यूमर प्रॉब्लम विल स्लीप. क्योंकि कंज्यूमर का तो रोल तब आएगा ना कि जबकि कम से कम एक आइटम हमारे बफर में हो. तो इफ देर आर जीरो आइटम्स इन द बफर, द कंज्यूमर विल स्लीप. तो हम ये मान रहे हैं कि अगर जीरो आइटम पहले से थे और एक आइटम इंसर्ट करने से काउंट वन हो गया, तो इसका मतलब कम से कम एक आइटम तो आ ही गया हमारे बफर में. एक आइटम आ गया है तो आपको कंज्यूमर को जगाना पड़ेगा. यू विल हैव टू वेक अप द कंज्यूमर सो दैट दैट आइटम कैन बी कंज्यूम्ड बाय द कंज्यूमर. लेट्स सी इट वंस अगेन ऑल दिस सिक्स लाइन. द लाइन नंबर वन इज सेइंग दैट प्रोड्यूस एन आइटम. लाइन नंबर टू सेज कि अगर बफर में एन आइटम्स ऑलरेडी हैं तो गो टू स्लीप. ओके, जब फ्री स्लॉट्स होंगे तो आपको जगा दिया जाएगा. नाउ थर्ड नंबर इज सेइंग कि यस, काउंट एन नहीं है, एन से कम है, तो इसलिए जो भी आइटम प्रोड्यूस हुआ है उस आइटम को हम बफर में रख देते हैं और काउंट को इंक्रीमेंट कर देते हैं, जिससे कि हमें पता चले कि कितने और सॉरी कितने स्लॉट्स यहाँ पे बिजी. नाउ इफ द काउंट वाज जीरो आफ्टर इंसर्टिंग एन आइटम द काउंट विल बिकम वन. तो लाइन नंबर फाइव इज सेइंग चेक कि काउंट अगर वन है तो सोया हुआ कंज्यूमर प्रोसेस जो उसको आपको जगाना पड़ेगा. यू विल हैव टू वेक अप द स्लीपिंग कंज्यूमर. तो वेक अप कंज्यूमर. तो दिस इज द प्रोड्यूसर प्रोसेस. तो ये प्रोड्यूसर प्रोसेस का कोड है, बहुत ही आसान सा कोड है. नाउ लेट्स डील विद द कंज्यूमर. व्हाट विल बी द कंडीशंस विद द कंज्यूमर. कंज्यूमर को क्या करना है, एक आइटम कंज्यूम करना है. कंज्यूम तभी कर पाएगा ना जबकि कम से कम एक आइटम होगा बफर में. अगर बफर में जीरो आइटम है तो कंज्यूमर विल स्लीप. सो लेट्स पुट द लाइन नंबर्स इन द कंज्यूमर प्रोसेस कोड. So we have put the 1, 2, 3, 4, 5, 6. Now, what is said here? If count is 0, sleep. Obviously, there is 0 item in the buffer. So let's sleep. If one number condition is not satisfied and count is greater than 0, in that case, an item will be consumed by the consumer. ठीक है, consume कर लीजिए. Count को count minus 1 कर लीजिए. Obviously, बात है, अगर there were 10 items initially and the consumer has consumed the item, the count will be reduced to 9 now. By this reduction, let's say the count earlier was n. अगर count पहले n था तो producer के code के हिसाब से देखिए, two number line में ये कहा जा रहा है कि अगर count की value n है so producer will sleep. अगर count n था और एक item remove करने से count की value n minus 1 हो गई, इसका मतलब क्या है कि buffer में एक slot free है. ठीक है, n का मतलब कि सारे स्लॉट बिजी हैं, n माइनस 1 का मतलब एक स्लॉट फ्री है. क्योंकि एक स्लॉट फ्री है इसलिए आप प्रोड्यूसर प्रॉब्लम को जगा देंगे, वेकअप कर देंगे, जिससे कि प्रोड्यूसर प्रॉब्लम अपना आइटम जनरेट करके बफर में डालता रहे. सो लाइन नंबर 4 इज टेलिंग यू इफ काउंट इज इक्वल टू n माइनस 1, मीनिंग दैट अ स्पेस इज फ्री नाउ इन द बफर, तो वेकअप द प्रोड्यूसर. और क्योंकि वेकअप कर दिया आपने और आपने आइटम निकाल भी लिया इसमें, अगर आप कंज्यूम करना चाहें तो उस आइटम को कंज्यूम कर सकते हैं. ऑब्वियस बात है, कंज्यूमर का काम भी यही है. तो सिक्स नंबर स्टेटमेंट इज सेइंग दैट कंज्यूम आइटम व्हिचएवर आइटम हैज बीन टेकन आउट फ्रॉम द बफर. सो अगेन रिपीट व्हाट इज हैपनिंग इन द कंज्यूमर प्रॉब्लम. इफ काउंट इज जीरो गो टू स्लीप. ऑब्वियसली देयर इज नो आइटम टू कंज्यूम.
then remove an item from the buffer. This is statement number two. Since you have consumed an item or you have removed an item from the buffer, so decrement the count by one. If count earlier was n, by removing an item it becomes n minus one. It means one slot is now free in the buffer. So wake up the producer. Okay, and then consume the item. So this is the producer consumer problem. Now let's see this once again, and let us see some of the conditions with the busy waiting solution. Sorry, without busy waiting solution, and the producer consumer problem. So just see that if count is equals to zero, okay, in the consumer problem. So this is the consumer problem, and line number one is if count is equals to zero. So in case you see कि एक condition है और एक condition के बाद एक function call है जिसको हम कह रहे हैं sleep function call है. तो पहले count equals to zero check हुआ and then हम sleep के लिए जाएंगे. तो मान लेते हैं कि हमारा preemption count equals to zero check के बाद हो जाता है. ठीक है, count equals to zero के बाद मैंने count equals to zero ने check किया, condition true थी, लेकिन हम sleep पे नहीं गए, हमारा preemption हो गया यहीं पे. तो if statement के बाद अगर preemption होगा तो हम स्लीप पे नहीं जाएंगे. नाउ गो टू द कंज्यूमर प्रॉब्लम. कंज्यूमर प्रॉब्लम में ये कहा जा रहा है कि अगर काउंट इक्वल टू वन, यहाँ ऐसे हम चल रहे हैं 1 2 3 4 5, स्टेटमेंट नंबर 5 पे हमारे, ओके, इन द कंज्यूमर प्रॉब्लम वी आर एट द स्टेटमेंट नंबर 5. यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि इफ काउंट इज इक्वल टू वन, ऑब्वियसली बात है ना कि जीरो था काउंट, तभी हमने स्टेटमेंट नंबर 1 ऑफ कंज्यूमर चेक किया और फिर प्रीमिशन कर दिया. फिर जीरो था, अब हमने प्रोड्यूसर कॉलम के पास गए, प्रोड्यूसर कॉलम को चलाया, प्रोड्यूसर कॉलम में स्टेटमेंट नंबर 1 2 3 4 5 सब चलाया, काउंट इक्वल टू 1 हो जाएगा क्योंकि पहले से जीरो था. तो अब हम क्या करेंगे, वेकअप कंज्यूमर करेंगे. वेकअप कंज्यूमर का क्या मतलब है, एक ऐसे प्रोसेस को आप जगा रहे हैं जो कि सोया नहीं है. हमने क्या कहा था कि कंज्यूमर प्रॉब्लम में आप इफ कंडीशन चेक तो कर रहे हैं लेकिन स्लीप पे नहीं जा रहे हैं. तो इसका मतलब ये कंडीशन चेक करके इसका प्रीमिशन हो गया. फिर हमने प्रोड्यूसर प्रॉब्लम को, प्रोड्यूसर प्रॉब्लम के कोड को चलाया, 1 से 5 तक चलाया, 5 नंबर स्टेटमेंट ने चेक किया कि 1 है काउंट की वैल्यू, इसलिए वेकअप कर दिया कंज्यूमर को जो कि सो नहीं रहा, आप उसको जगा रहे हैं. ठीक है, नाउ मान लीजिए कि प्रोड्यूसर प्रॉब्लम लगातार चल रहा है, लगातार चल रहा है, तो ऑब्वियसली बात है एक आइटम वो प्रोड्यूस करता रहेगा, प्रोड्यूस करता रहेगा, प्रोड्यूस करता रहेगा, और जब काउंट की वैल्यू एन हो जाएगी तो ये स्लीप करने चला जाएगा. ओके, ऑब्वियसली बात है, ये लाइन नंबर 2 देखिए इसका, प्रोड्यूसर प्रॉब्लम का. आइटम प्रोड्यूस करते करते अगर इसका काउंट एन हो जाएगा तो दिस विल गो टू स्लीप, तो प्रोड्यूसर इज ऑन स्लीप नाउ. तो कंडीशन क्या है, अभी हमने स्टार्ट किया था कंज्यूमर प्रॉब्लम से, इफ कंडीशन चेक किया, इफ में काउंट की वैल्यू जीरो थी, अब हमने इसको प्रीम कर दिया. प्रीम करने का मतलब क्या है कि नेक्स्ट जो स्टेटमेंट कंज्यूमर का चलेगा वो स्लीप वाला चलेगा. ओके, तो अब हम मान लेते हैं कि जहां से हमने प्रीमिशन किया था वहां से वहां वाला जो कंज्यूमर वाला स्टेटमेंट हम उसको चला देते हैं, तो स्लीप स्टेटमेंट हमारा चलेगा एंड अकॉर्डिंगली कंज्यूमर विल गो टू स्लीप. नाउ प्रोड्यूसर हैज गॉन टू स्लीप एंड कंज्यूमर हैज ऑल्सो गॉन टू स्लीप, दोनों स्लीप में चले गए, है ना, प्रोड्यूसर भी स्लीप में चला गया, कंज्यूमर भी स्लीप में चला गया. इसका मतलब क्या है कि ना कंज्यूमर प्रोड्यूसर को जगाएगा ना प्रोड्यूसर कंज्यूमर को जगाएगा. तो दिस इज अ डेडलॉक कंडीशन, दिस इज अ डेडलॉक. Now let's see once again what we have said. Repeating everything is very important such that you endorse all these points. So what is happening here? कि हमारा count की value initially zero है. हमने consumer problem चलाया. Consumer problem में statement number 1 check हुआ. Statement number 1 में दो part है. एक condition check है और condition check के बाद sleep है. Fine. So if count is zero, condition check हुई. Statement number 1 का आधा part चला. और प्रीमिशन हो गया प्रोड्यूसर प्रॉब्लम का. की का मतलब प्रोड्यूसर प्रॉब्लम हम ले लेते हैं, सॉरी कंज्यूमर प्रॉब्लम, की ले लेते हैं कंज्यूमर प्रॉब्लम. नाउ आफ्टर दिस प्रीमिशन हुआ, प्रीमिशन के बाद हमने क्या किया कि कंज्यूमर प्रॉब्लम को चलाया, प्रोड्यूसर प्रॉब्लम को, सॉरी प्रोड्यूसर प्रॉब्लम चला. प्रोड्यूसर प्रॉब्लम लगातार अपने आइटम बफर में आइटम को ऐड करता चला जा रहा है. ठीक है, और 1 2 3 4 5 काउंट की वैल्यू जीरो थी, काउंट की वैल्यू 1 हुई, और जैसे काउंट की वैल्यू 1 हुई ये कंज्यूमर को जगाने चला गया. लेकिन कंज्यूमर तो सो ही नहीं रहा है, तो जगाने का क्या मतलब है. एनीवे, आगे चलिए प्रोड्यूसर को फिर से चलाते हैं.
और प्रोड्यूसर को चलाते रहते हैं, ठीक है। प्रोड्यूसर कॉलम को हम चला रहे हैं, लगातार प्रोड्यूसर कॉलम को चला रहे हैं, और कभी ना कभी प्रोड्यूसर कॉलम में काउंट की वैल्यू एन हो जाएगी। जैसे ही प्रोड्यूसर में काउंट की वैल्यू एन हो जाएगी, हम प्रोड्यूसर कॉलम को स्लीप मोड में भेज देंगे। तो लाइन नंबर टू इज सेइंग दैट इफ काउंट इज इक्वल्स टू टू, सॉरी काउंट इक्वल्स टू एन, देन स्लीप, इसका मतलब प्रोड्यूसर स्लीप पे चला जाएगा। प्रोड्यूसर इज ऑन स्लीप। अब हम क्या करते हैं कि कंज्यूमर कॉलम जहां पे भी प्रिंट हुआ था वहां से उसको स्टार्ट करते हैं। तो कंज्यूमर कॉलम में यहाँ पे प्रिमिशन हुआ था इफ स्टेटमेंट के बाद, इसके बाद जो स्टेटमेंट चलेगा वो स्लीप वाला चलेगा। तो नाउ प्रोड्यूसर इज ऑन स्लीप एंड कंज्यूमर इज ऑल्सो ऑन स्लीप। सिंस प्रोड्यूसर इज ऑन स्लीप एंड कंज्यूमर इज ऑल्सो ऑन स्लीप, देर विल बी नो कंडीशन वेर इन प्रोड्यूसर विल वेकअप कंज्यूमर और कंज्यूमर विल वेकअप प्रोड्यूसर। So they these two processes are in deadlock. Okay, so this is a failure of the problem or the solution that we have designed.